हेलो मिस काव्या। काव्या जी, आपके लिए बनाया हूँ एक प्यार भरी शायरी स्टेटस। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। कि धड़कते दिल की आवाज़ हो तुम, सबसे ज़्यादा कुछ खास हो तुम। काव्या। कि धड़कते दिल की आवाज़ हो तुम, सबसे ज़्यादा कुछ खास हो तुम। हर पल एहसास होता है इतना, कि हर पल एहसास होता है इतना, जैसे कि मेरे दिल के पास हो तुम। आई लव यू काव्या।